प्लान क्या है? इस शहर में जितना भी चोर है सबका लिस्ट तैयार करो। क्यों भाई? सबके घर में चोरी करेंगे। चोर के घर में चोरी? हाँ, साला बहुत माल छुपा के रखा है। जाओ लिस्ट तैयार करो। ठीक है भाई। ये लीजिए, इसमें पूरे 2 करोड़ है। अरे वाह, आज तो पूरे 2 करोड़ का फायदा हुआ है। शायद आप भूल